हाई फ्रेंड्स मो पाक गोटे सेट आसी नोकिया कीपैड मोबाइल जार मॉडल नंबर अच्छी TA1423 तार प्रोब्लेम होची साउंड आसुनथला साउंड प्रोब्लेम थिला। तो मु खोलिक देखला पर देखली जे गोटे नेगेटिव ट्रैक अच्छी पॉजिटिव ट्रैक नाइनी। तो पॉजिटिव ट्रैक पाइबा कोठी सीधा आसु देखंतु पॉजिटिव ट्रैक मु जंपर मारि देखिबे एटी जेटा कॉइल अच्छी ए कॉइल टीनो प्लेट अच्छी टीनो प्लेट पाखरे क्रीटा कॉइल अच्छी कॉइल पाखरे ही पॉजिटिव और नेगेटिव ट्रैक अच्छी एठू सीधा आईसी को जाइए। तो मु पॉजिटिव एठू सीधा एट को जंपर मारिदेली कनेक्ट करदेली आम साउंड सॉल्यूशन हो गला। तो मु आपको डायग्राम मो वीडियो रे अपलोड करदेवी डायग्राम मध्य। तो ये नुआ नुआ वीडियो देखा मो चैनल संतोष ओडिया टेक्निकल को सब्सक्राइब कर दिंतु पाखे बेल बटन को प्रेस कर दिंतु। पुणी देखा नुआ एक फोल्ड फाइंडिंग वीडियो रे।